हेलो जी भाई, आज जैसे ही मेरी एक नींद लगी घर के काम से छुटकारा पा करके, वैसे ही डोरबेल बजी और सागर भी आ गए। आते ही मेरे हाथ में रसने का पैकेट पकड़ाया कि रसना बना दो। फिर मैंने फटाफट उनके लिए रसना बनाया, और स्टील वाला उनका है, कांच वाला मेरा है, क्योंकि थोड़ी देर पहले कांच टूट गया था तो मेरे पे बहुत चिल्लाए थे वो। उनको रसना वसना पिलाने के बाद टाइम हो गया था खाना बनाने का। दोनों बच्चे सो रहे थे तो सोचा चलो फटाफट खाना बना लेते, वरना कोई भी खाना बनाने देगा ही नहीं। तो मैंने यहाँ पे फटाफट आलू सोयाबीन की सब्जी को छौंका और ढक करके पकने के लिए छोड़ दिया। उतने में परी उठी और इसके लिए आइसक्रीम लेकर के आए थे इसके पापा, तो वही दिखा रही कि पिघल रही है, पापा लेकर आए।